फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S24 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जब भी फ़ोन करते समय अगर आवाज़ नहीं आती है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर लेते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, फ़ोन करते समय अगर आवाज़ नहीं आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का फाइल का ही ऐप ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ये ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर इस सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे की साइड आना है। यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम इंटेलिजेंस का। इसके ठीक सामने आपको थ्री डॉट पे टैप करना है। आपका ये पेज ओपन होता है, इसमें ऐप इन्फो पे टैप करना है, ठीक है ना। तो ऐप इन्फो पे टैप करेंगे तो आपका जो है ना ये वाला एक पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको ना नीचे की साइड आना है। यहाँ पर आपको स्टोरेज का ऑप्शन ही टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। अब आपको बैक पेज पे जाना है, ठीक है ना। बैक पेज पे यहाँ पर आपको एंड्रॉइड सिस्टम इंटेलिजेंस के ठीक ऊपर आपको एंड्रॉइड सिस्टम के सामने भी आपको थ्री डॉट पे टैप करना है। तो आपका ये पेज ओपन होता है, इसमें ऐप इन्फो पे टैप करना है। आपका ये वाला पेज आता है, इसमें भी आपको स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर भी आपको क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, अगला काम आपको करना है कि आपको अपने फोन को ना एक बार रीस्टार्ट जरूर कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले तो फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे टैप करना है। अब आपको यहाँ पे डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए, एक काम और करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण आवाज नहीं आती है, ठीक है ना। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। तो आपका फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग में लेकर आएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे तो आपको अगले पेज में नीचे की साइड ये रीसेट का ऑप्शन आपको टैप करना है, और अब यहाँ पर आपको इसे डिलीट ऑल पे टैप कर देना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन में फोन करते समय आवाज नहीं आती है। ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए, या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।